सब्सक्राइब कीजिए अनिस हेल्थ यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाएं हेल्थ से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। स्वागत है दोस्तों आपका अनीस हेल्थ यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम है तो वेंटोरांस DX सिरप के बारे में जानकारी लेने वाले। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल के बटन को ज़रूर दबा दें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जान लेते हैं वेंटोरांस DX सिरप के बारे में सब कुछ। दोस्तों आपको बता दूं कि वेंटोरांस DX ये है तो एक शेड्यूल जी प्रिपरेशन है, यानी कि इसको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही लेना चाहिए। वेंटोरांस DX ये है तो अल्केम कंपनी का ब्रांड है और आप जो वीडियो में देख रहे हैं ये 100 ml का पैक में मार्केट में अवेलेबल है। आपको बता दूं 60 ml का पैक भी आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। 100 ml पैक की बात करें तो 72 रुपये इसकी प्राइस होती है और कंपनी ने इसके अंदर कोलोराम, फेरिनामाइन, मेलेट, डेक्स्ट्रोमेथोफान, हाइड्रोक्लोराइड IP, उसी के साथ साथ फेनिलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड ये डाला हुआ है। चलिए इसके यूजेस, साइड इफ़ेक्ट सब कुछ देख लेते हैं। दोस्तों वेंटोरांस DX सस्पेंशन या फिर सिरप है तो आप है तो खांसी के अंदर यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको कफ है, ड्राई कफ है यानी कि सूखी खांसी आ रही है, छाती में जलन के साथ खांसी आ रही है, खांसी की आने की वजह से आपको नींद नहीं आ रही है, उस कंडीशन में आप है तो वेंटोरांस DX सस्पेंशन का यूज़ कर सकते हैं। इसका बहुत ही बढ़िया रिज़ल्ट आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों ये है तो एक मल्टीनेशनल कंपनी अल्केम का ब्रांड है और इसके प्रोडक्ट बहुत ही अच्छे आते हैं और रिजल्टेड आते हैं। इसका इस्तेमाल आप है तो कफ, ड्राई कफ, खांसी, सर्दी में भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे इसके कुछ यूजेस। साइड इफ़ेक्ट की अगर हम बात करें तो इससे आपको है तो नाउशिया हो सकता है, वोमिटिंग हो सकता है, हलक का सूखना हो सकता है। उसी के साथ साथ आपको ये सिरप इस्तेमाल करने के बाद नींद बहुत ज़्यादा आएगी और इसको आप है तो ज़्यादा इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इससे आपको आदत बन जाएगी। और दोस्तों ये थे इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट। अगर आपको ये साइड इफ़ेक्ट या इसके अलावा कोई और साइड इफ़ेक्ट नज़र आते हैं तो आप इस सिरप का इस्तेमाल करना बंद कर दें और अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। वहीं अगर डोज की हम बात करें तो इसको 5 ml 2 टाइम इन अ डे ले सकते हैं। और अगर आपको छोटे बच्चे को देना है यानी कि 5 साल से कम उम्र वाले को देना है तो आप इसको 2.5 ml तक दे सकते हैं। डोज के सिलसिले में आप अपना डॉक्टर की राय ज़रूर ले लें। डॉक्टर के कहने के मुताबिक आप इसका डोज बढ़ा या कम कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा रिव्यू वेंटोरांस DX सिरप के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आया है तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और आपकी दुआओं में मुझे याद रखिए।